हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि आप लोग जो इंस्टाग्राम पे रील बनाते हो उसके बाद आप लोग ड्रॉप में कर देते हो, यानी कि जैसे कि हम आज अभी इस टाइम बना रहे हैं वीडियो, उसके बाद हम सोचते हैं कि आज शाम को पोस्ट करेंगे, तो भाई उसका ओरिजिनल जो ऑडियो है वो म्यूट हो जाता है, यानी कि ओरिजिनल ऑडियो नहीं सुनाई देता, थोड़ा भनकने लगता है, आवाज़ फट जाती है, कुछ बहुत प्रॉब्लम होता है जो ड्रॉप में वीडियो करते हैं। तो आज उसी के टॉपिक पे वीडियो है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। आप लोगों को उससे बचने के लिए सॉल्यूशन बताने की फुल कोशिश करेंगे, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलो फ़ोन के स्क्रीन पे चलते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि वो सोल्यूशन क्या है, उससे बचने के लिए क्या सोल्यूशन है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले आप लोगों को इंस्टा पे आ जाना है। इंस्टा पे आने के बाद जैसा कि आप लोग देख सकते हो, रील के ऑप्शन पे चले आना है। तो फ्रेंड, अगर जैसे आप लोगों को ये गाना अच्छा लग रहा है, इसे बनाना है, तो सबसे पहले आप लोगों को म्यूजिक के ऑप्शन पे चले जाना है और तुम्हारी नज़रों में हमने देखा ये गाना है, तो यहाँ से आप लोगों को ये म्यूजिक को सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि सेव कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को ऑडियो पे क्लिक करना है, यूज ऑडियो पे। तो फ्रेंड, मैं अभी हूँ काम पे और वीडियो बना रहा हूँ भाई, थोड़ा सा टाइम मिल गया है तो यहाँ से इफेक्ट में लगा लेता हूँ। डाटा मेरा स्लो चल रहा है, इसीलिए चल नहीं रहा है, तो भाई चल जा फटाक से। अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लूँगा, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लो, सारा प्रॉब्लम सॉल्व करूँगा। तो ये लगा दिया। उसके बाद वीडियो को हमें चला देना है, चला के उसके बाद आप लोग करते हो क्या, यहाँ से वीडियो को ड्रॉप कर ले। तो फ्रेंड, मैं बहुत सारे वीडियो में ड्रॉप किया हूँ, मैं आप लोगों को उससे बताता हूँ। रील पे जाना है, ड्रॉप में देखो हमारा वीडियो ये है, और यहाँ से लेते हैं इस वीडियो को, यहाँ पे एडिट कर देते हैं, और यहाँ पे देखो भाई हमारा नॉट अवेलेबल बता रहा है, तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ऐसे भनकने लगता होगा आप लोगों को। यहाँ से मैं अभी सेव किया हूँ वो ऑडियो को, म्यूजिक पे जाते हैं, सेव एट के ऑप्शन पे जाते हैं, और भाई बहुत सारा मैं रील बनाया हूँ, देखता हूँ कौन सा रील है जो मैंने सेव करके रखा है ऑडियो को। तो फ्रेंड, अजय देवगन सर का डायलॉग है, मैं तुम्हारा यार अगर जब से होश जिन लोगों और लोग डरेंगे तो हिंदुस्तान की मिल गया है ऑडियो, इस पे क्लिक करके डन कर देना है। तुम्हें जान से तो आप लोग जो उसके बाद मैं मुलुंड लिस्ट में रहता हूँ तो लिस्ट कर दिया, उसके बाद शेयर कर देना है। तो फ्रेंड, आई होप कि आप लोगों को पता चल गया होगा कि इंस्टाग्राम पे जो ड्रॉ में वीडियो डालते हैं, अब उसका वीडियो कैसे, यानी कि ऑडियो कैसे हम अपने आप वीडियो में ओरिजिनल वाला डाल सकते हैं। तो ऐसे ही करना है, और आप लोगों का हर वीडियो में जो ओरिजिनल ऑडियो है वो मिल जाएगा, सिर्फ आप लोगों को वीडियो को सेव कर लेना है, यानी कि वो ऑडियो को सेव कर लेना है। तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक करें, अगर चैनल पर हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, लव यू, जय हिंद, वंदे मातरम।